कितना समय हो गया अलग हो गए? अच्छा, तो आप शैतानी ज्यादा करते हो या कम करते हो? हाँ भाभी, शैतानी ज्यादा करता है भैया, कम करते ही है? बहुत ज्यादा। अरे जब भी तो इनाम मिल गया ना। अरे भाई, कहना क्यों नहीं मानते हो मम्मी का? वापस खेलने जाओगे? अरे भाई, हमारा भला कर रहे हो, यानी हमारा ध्यान रखते हो। बढ़िया यार, तो फिर शैतानी करो, है ना? हाँ, आप गिरते रहोगे तो हम लोग चलते रहेंगे। चलो, अभी तो ये दवा लगा रहे हैं, इससे दवा से जितना भी जो दर्द है, जितनी भी स्वेलिंग है, ये सब कम हो जाएगी। और सबसे मेन चीज़ थोड़ा सा ये ध्यान रखना है कि इनको भी साइकिल मत देना। साइकिल है, या जैसे अगर ये कोई क्रिकेट वगैरह खेलने जाते हैं या कोई शैतानी करते हैं, तो वो थोड़ा सा इनको अवॉइड करना है। फिलहाल 3-4 दिन थोड़ा सा ध्यान रखना है। बाकी जो सारा काम है उस दवाई का है। मेन ये मलहम इस दर्द को खींचेगा। और बेटा, बारिश का टाइम है, आपने भीगना नहीं है, गीला नहीं होना है। बारिश होती है, आप साइड में हो जाना। ऐसा नहीं घर आके बोले कि मैं तो बारिश में गीला हो गया और दवा हटा दें। इस दवा को 2 दिन तो रखना बहुत जरूरी होता है। 2 दिन अपन दवा रखते हैं तो इसमें भाभी जल्दी आराम मिलेगा। इसका रिजल्ट ही जब आता है 2 दिन में, दर्द जितना भी टूट जाएगा। क्या हो गया सांस को? इनके ये गिरे हैं, गिरने की वजह से पूरा बॉडी का प्रेशर अंगूठे पे आ गया, थम्स पे। तो इसकी क्या है, सॉफ्ट टिश्यू इंजरी है, मांस फटा है इसके। और इसका ये एक्सरे भी है। और ये इनका एक्सरे है। और ये थोड़े शैतानी ज्यादा करते हैं। कहाँ रहते हो आप? लोहागल। लोहागल में कौन सी स्कूल पढ़ते बेटा? गवर्नमेंट सीनियर सेकेंडरी स्कूल। अच्छा, गवर्नमेंट सीनियर स्कूल में। कौन सी क्लास में आ गए अब आप? 7th में आ गए। और शिकायत अगर हो जाती है तो गर्म पानी बोतल में लेके कर दीजिएगा। और मेडिसिन है वो मैं आपको लिख के दे रहा हूँ, कुछ दवाइयाँ हैं वो आप दे देना, जल्दी ठीक हो जाएंगे। परहेज नाम, सिर्फ गाड़ी नहीं चलानी है, क्रिकेट नहीं खेलना है। और ऐसा कुछ नहीं है, 2 पट्टी में बिल्कुल रेडी हो जाएंगे। 2 ड्रेसिंग है, परसों 1 ड्रेसिंग और करवानी है इनकी। 1 ड्रेसिंग परसों हो जाएगी, जिससे बिल्कुल रेडी हो जाओगे, कोई घबराने की बात नहीं है। थोड़ा थोड़ा ध्यान रखना। ऐसा नहीं कि मम्मी का कहानी मानो। मम्मी डांटती नहीं डांटती है भाई? सारी मम्मी डांटती है, मेरी मम्मी भी डांटती है। अरे भाई, मम्मी डांटती नहीं डांटती? डांटती ना। मेरे वापस कमर में वापस दर्द होने लग गया। पहले काफी ठीक था, 2 साल पहले की बात है। अच्छा। अब वापस मेरे कम से कम 15 दिन हो गए ऐसे झुकती हूँ मैं तो होता, बाकी तो एक बार आप इसका एक्सरे पहले वाला रखा ना आपके पास में? मैंने एक्सरे नहीं करवाया, आपने एक्सरे नहीं करवाया, वो पट्टी करी थी, वो चिकटाव करा था आपने मशीन का। हाँ। इस दुकान में करते हैं। हाँ जी, हाँ जी। उससे तो मेरे को फायदा है, मेरे को बिल्कुल एकदम रिलैक्स मिल गया था। अच्छा। क्या पता मैंने वापस वजन उठाने की वजह से हो जाता है, परिस्थितियाँ जैसे काम का लोड कह लो या वजन उठाने की वजह से। झुकती हो ना तो हाँ जी। मतलब ऐसे झुकते कोई चीज नहीं रहती, जैसे अपन ये कपड़े पहनते तो ऐसे कुछ चीज करती है, दिक्कत आती है। थोड़ा भी पहले सही हो जाए, फिर आपका भी इलाज शुरू करते हैं। सबसे मेन अपना सारा ध्यान इस तरफ है, पहले इसको रेडी हो दो, ये रेडी हो जाता है, फिर आपके अंदर भी 2 दिन में रेडी हो जाओगे। ठीक है, मम्मी की मदद करना घर पे। खिंचाव आता है और ऐसा लगता है जैसे कोई जलन हो रही हो। हाँ। जलन सी होती है। तकिए कितने लगाते हैं अपन? तकिया एक ही है। अच्छा। बस बेटा आ गया, खाते चैन मिला। पानी पिलाओ इसको। नहीं, पानी रुको, आ गया। हाँ जी।
दिखा दिया तो क्लॉटिंग नहीं है, ये क्लॉटिंग है, खून जम गया ही है। हाँ हाँ, ये खून का जमाव है। हाँ, मोड़ो धीरे। हाँ हाँ, बस बस बस। बस आप समझिए, ये लो। हाँ बस, यो इतना अंदर घुस गयो, यो अंदर है ना, ये दर्द है। दर्द तो खत्म हो गया रात तक। बस ये निकल गया है ना। अब ये इतना अंदर हाथ, ये अंदर घुस गया। हाँ जी, अब आप लगाओ हाथ, है थोड़ा कपड़ा लगा लो पहले अंदर। शाबाश। हाँ देख लो, 1 सेकेंड, 2 मिनट का हट दीजिए, है ना। हाँ, पैर मिला लो, मन पैर मिलाओ। हाँ शाबाश, पैर मिलाओ। हाँ हाँ, खींचो। हाँ खींचो खींचो, नहीं आया, खींचो। ले लाओ कपड़ा। वो जाके छापे पड़ी था मिला रहा भाई सब क्यों होगा, मिला था मैंने, फ्री घटना पड़ी थी। पैड निकालो, पैड निकालो। हाँ, अब इनके ले ले। आपने सिर्फ ये हाथ यूं अपनी तरफ यूं खींचना है ना, यूं खींचना है। हाँ हाँ, या बाबा भयंकर भगवान। गर्दन, हाँ हाँ जी, खींचो खींचो। हाँ हिला, हाँ हिल गया हिल गया हिल गया हिल गया। हाँ हाँ, एक बार में मार दो जाओ लाल। कटाई का थोड़ा सा कम रखना है, कटाई जितनी कम से कम होगी वो ज़्यादा अच्छा है। बाकी तो कोई दिक्कत नहीं। हाँ ले सको, ले सको, कोई दिक्कत नहीं, ले सको। हाँ हाँ ले सको, कोई दिक्कत नहीं है, ले सको। हाँ हाँ ले सको, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल ठीक है। इनको क्या परेशानी है? इनके भी मस्कुलर दर्द था, मांसपेशियों में खिंचाव आ गया था, काफी टाइम पहले की बात है। हाँ, हाँ। और ये भी बहुत समय से परेशान थे। हाँ, हाँ। अब तो ठीक है। हाँ, हाँ। ये जो स्वेलिंग है, हाँ डीलर को 1 2 3 4। हाँ रिलैक्स, बस। अब एक साइड हो जाओ आप। ये आपने आगे निकालो नीचे से। बस फ्री फ्री, बस। अब यूँ हो जाओ। हो रही है अभी। और वो गेंदे की तोड़नी डीलर नीचे, बस। अब सीधा हो जाओ। बिल्कुल फ्री, पूरा अच्छा। बात करूँगी। गैस को भी हो जाए, बिल्कुल फ्री। ऊपर कर जो है। आई पैर तक आई, जनरल आई, बस। बस बस। अब एक एक्सरसाइज है, पहले बताई थी एक्सरसाइज है ना, बहुत बढ़िया। 10 दफा राइट और 10 दफा लेफ्ट, जितनी झुका सकते हैं, बहुत बढ़िया झुकाओ। हाँ बस, ये कर रहे हैं ना सुबह सुबह, इसी से जितनी भी सूजन है सब कम हो जाएगी। कभी भी कमर में दर्द हो जाए, कोई भी XYZ किसी को बताओ, बस सिर्फ ये 10 दफा ये और 10 दफा ये, ठीक है। चलाओ।
हाँ, एक तो ये है, बहुत बढ़िया। ठीक है, अब आप उल्टे हो जाओ। अब तो इजीली में आराम से उठ बैठ भी रहे। बस खाली निवार वाली खाट पे नहीं सोना है, खास सबसे मेन चीज ध्यान रखना। सोती नहीं। हाँ, जितना हार्ड बिस्तर पे सोएंगे उतना ज्यादा बढ़िया है। हार्ड में भी जैसे कि पिलाई वाले के ऊपर तो है, और रुई वाला बिछा लो, डल्ला वाले पे कम से कम। और हल्का सा भाभी जी, जैसे आपके जो सिलिप्टेक्स वाला दर्द है ना, तो आपके भी जैसे ये जो प्रॉब्लम है, तो कोहनी से हल्का सा इनके इसी पॉइंट पे, ये सिर्फ कोहनी से ये और एक ये, जैसे ये जो चीज है ना, आपको इनके करनी है। ठीक है, आप इनके कर देना, और ये आपके खाली एक को प्रेशर पॉइंट है, बस ये, इसी से जितनी भी खिंचाव है डेक्स वाला खत्म हो जाएगा। बेल्ट तो है आपके पास में कमर वाला ना, है ना, वो लगा के रखना है। और जितना होती कोशिश बैठक स्ट्रेट रखनी है, सीधी, झुक के नहीं बैठना है। जितना ज्यादा से ज्यादा सीधा बैठोगे वो ज्यादा अच्छा है। सोते टाइम तो बोल सकते हैं। हाँ हाँ, सोते समय तो हटा दो, सोना वो सोते समय, और प्लस खाना खा रहे उस समय बैठ आना तो हटा दीजिएगा। अब अगर दर्द होता है तो आके मुझे दिखाना। ये तो बिल्कुल ओके है। अब सिर्फ आपके जो स्लीप डेस्क वाली है उसमें तो एक बार आना ही है आपने, तो इनकी तो बिल्कुल छुट्टी। देवी जी ठीक है अब है। और वजन का काम जैसे करते भी हो तो बिल्कुल स्ट्रेट बैठना है, और जरूरत से ज्यादा हैवी वजन मत उठाना। ये वजन का काम तो नहीं है। हाँ बस यही है ना, क्योंकि एक तो क्या है कि थोड़ी सी बॉडी भी वीक है ना, कमजोरी है। गाय वैसे के दूध और घी ज्यादा खाए हुए हैं। क्या बात है, जब भी तो इतना शरीर चल रहा है। वही प्रोटीन मिल गई गाय भैंसों का दूध में ही जो प्रोटीन है, आयरन है, उसका मुकाबला ही नहीं है। बस थोड़ा खटाई कम से कम काम में लेना। हाँ, कब्जी तो नहीं रहती है ना, बस पेट साफ रखना है, कब्जी नहीं रहनी चाहिए। आधे से ज्यादा बीमारी तो कब्जी की वजह से हो जाती है। ले उसे। हाँ जो बटे है? हाँ, आपके भी मांस ही फटे हुए हैं। चलो